ये प्राचीन मंदिर है, पटना पक्षी विहार के नाम से बोला जाता है। और ये आपको जो दिखाई दे रही है ये शिवलिंग है, प्राचीन शिवलिंग। आज हम पटना पक्षी विहार पहुंच गए हैं। आप इसको देखना ना भूलें। जो इसे देखेगा उसकी सर्व मनोकामना पूर्ण करेंगे भूतनाथ भोले बाबा।